વડોદરાના કરજણ તાલુકામાં શહીદોની યાદમાં માતમ મનાવવામાં આવે છે આ દિવસે દરેક મુસ્લિમ કરબલાની યાદમાં રોજા રાખે છે ત્યારે દર વર્ષે મોહરમ પર્વ ઉજવણી કરવામાં આવે છે તેમજ ઠંડુ પીણું શરબત દૂધ કોલ્ડ્રી અને અન્ય પ્રકારની ઉજવણી પણ કરવામાં આવતી હોય છે

अलसलाम वरमत अल वरकातू आलामी स्थान मुबारकब बाती जाती आहे मौला हुसैन मौला हसन का महीना शुरू हो चुका है और आज दस मोहर्रम है और दस साल की तरह बल्लाम नगर में पहले मोहल्ले में ग्रीन पार्क सोसाइटी मेला मस्जिद वाला मेला और संतोष नगर में ताजिया मुबारक दिखाया गया है और आज दसवीं का जुलूस सूसले का और काफ़ी पूर्ण शांति से मनाया जाता है और हर मुहिम के लिए पूरे हिंदुस्तान के अम के गुजारी गई है और खास करके इन्नी के मुसलमानों तो के लिए दुआ गुजारी गई है अल्लाह तला की बारगाह में दुआ है कि हर साल अमन शांति के साथ मनाई जाए और यहाँ की पुलिस स्टाफ का हम तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं और अल्लाह हर मोमिन को शु शांति से ताजिया मनाने की हिदायत दें वालेकुम तो गर्जन में है, बनते हैं गर्जन अंदर है। के अंदर में बनाए जाते हैं जहाँ पे चांदी का रोजा मकवाड़ा जो नगर पालिका है वहाँ पे भी बिठाई गयी है लोग बिठाए गए है, है भी गए। आज भी गए। ये पर्व है ये कारण है अल्लाह हुसैन की याद में बनाए गए लोग आदमी यहाँ पे यहाँ जब करते हैं। સમાચારો ની અવનવી અપડેટ માટે જોતા રહો સેક્યુલર ગુજરાત ન્યુઝ સાથે સેક્યુલર ગુજરાત ન્યુઝ ચેનલ ને લાઈક શેર અને સબસ્ક્રાઈબ કરો અને બેલ આઈકોન દબાવીને સમાચારો ઝડપી માહિતી મેળવો